दोस्तों ये सैमसंग का A10 मोबाइल, इसमें चार्जिंग बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। मतलब चार्जिंग को ये फ़ोन नहीं लग रहा है। ये देखिए चार्जिंग इसमें 0 है अभी। तो ये कस्टमर ने पहले भी कई और मोबाइल खोला है और चार्जिंग का जो किट था वो चेंज कर देखा है, लेकिन चार्जिंग किट लगाते वक्त सिर्फ चार्जिंग का सिंबल दिखा रहा था, लेकिन चार्जिंग नहीं बढ़ रहा था। मतलब इसमें दो प्रॉब्लम समझ में आते हैं अभी मुझे। एक चार्जिंग सॉकेट, और जो चार्जिंग जो बढ़ रही नहीं है वो IC में एक सप्लाई आता है, आपको दिखा देता हूँ मैं। वो भी सप्लाई डालना पड़ेगा, तब जाके ये चार्जिंग भी होगा और चार्जिंग भी बढ़ेगा। ठीक है। सैमसंग A10, A10, A20, M30 और मॉडल में एक ही प्रॉब्लम आता है। सैमसंग A50, M सीरियल हर मॉडल में आता है सैमसंग के। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे तो पूरा समझ में आएगा, और एक बार वीडियो देखेंगे तो ज़िंदगी भर आपके दिमाग में वो सॉल्यूशन रहेगा। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत आसान काम है, इतना भी मुश्किल नहीं है, लेकिन आप लोग पूरा वीडियो देखते नहीं हो इसलिए आपको मुश्किल लगता है। वैसे काम कोई भी मुश्किल नहीं है, सब आसान ही है। देखिए हम इसका पहले चार्जिंग सेक्शन खोलते हैं। उस बंदे में कुछ जंपर मारा था, सप्लाई विप्लाई को दिया है या नहीं वो भी देख लेते हैं। ये काम बहुत आसान है, लेकिन बहुत से कारीगर लोग हैं जिनको मालूम नहीं है। और दोस्तों मेरे चैनल पर इतने ट्रिक्स वाली वीडियो दिख जाएंगे आपको, जो आपको पता भी नहीं होगा ऐसे ऐसे ट्रिक का यूज़ करता हूँ मैं। अभी मेरा eMMC और CPU का मैं सेटअप लगाने वाला हूँ, फिर उसकी भी वीडियो डालने वाला हूँ मैं। eMMC में शॉटिंग कैसे निकालते हैं, CPU में शॉटिंग कैसे निकालते हैं, मोबाइल में से शॉटिंग कैसे निकालते हैं, ये सभी वीडियो में मेरे फ़ोन पर वीडियो को देने वाला हूँ, चैनल पर देने वाला हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके काम की चीज़ में ज़रूर डालूँगा दोस्तों। आप सिर्फ कमेंट कीजिए किस चीज़ पर वीडियो बनाओ। मेरे पास इतना काम आता है, समझ नहीं आता है किसका कौन सा वीडियो बनाओ कौन सा नहीं। देखिए पहले हम इसका सॉकेट निकाल लेते हैं। सॉकेट निकालने से पहले दोस्तों हम पहले चेक करते हैं सॉकेट में सप्लाई आ रही है। सुबह का टाइम है, थोड़ा मैं भी घूमने का टाइम कर रहा हूँ। मेरे पास में काम का इतना लोड था कि मैं कल रात को 2 बजे घर पे गया था दोस्तों, इसलिए दिमाग नहीं चलता है कभी कभी इतना लोड होने के कारण। और आपको मालूम है कस्टमर लोग घाई बहुत करता है, तो सब अर्जेंट में काम करना पड़ता है, मुझे वीडियो बनाने को टाइम नहीं मिलता है। सबसे पहले हम 20 वोल्टेज पर रखेंगे मल्टीमीटर को, और इन दोनों को एक प्लस इधर से रख देते हैं, एक माइनस इधर से रख देते हैं। देखिए चार्जिंग नहीं हो रहा है, मतलब 100% पहले सॉकेट बदलना ही पड़ेगा अपने को। सॉकेट बदल देते हैं, उसके बाद देखते हैं और क्या प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए हम इसका चार्जिंग सॉकेट बदलते पहले। बहुत इजीली निकलता है दोस्तों, सॉकेट बदलने में मुझे टाइम नहीं लगता है, लेकिन वीडियो बनाना है तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है दोस्तों। कोई लोग मतलब भाषा नहीं समझ में आता कि इसमें शब्द समझ में आता है। देखिए पहले हम सोल्डर को सॉकेट पे सोल्डर करते हैं, उसके बाद में हम सॉकेट लगाएंगे। प्रॉपर सोल्डर लगाने के लिए आपको पेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी, और सोल्डर गन वो सबसे अच्छी वाली गन लीजिए, 2500, 3000, 12 डी प्लस आती है, डी प्लस आती है, वैसे सोल्डर गन लीजिए। 200-300 वाली सोल्डर गन यूज़ मत कीजिए दोस्तों। उससे क्या है, मतलब उतना खास नहीं चलता है और बहुत जल्दी खराब भी हो जाता है। महंगा लो और एक ही बार लो और अच्छा लो। ठीक है, अभी ये हो गया हमारा। तो यहाँ हम इसको लगाएंगे सॉकेट। हम सोल्डर गन से भी सॉकेट लगा सकते हैं दोस्तों, लेकिन कोई अलग अलग तरीके से लगाता है। थोड़ा टाइम जाता है दोस्तों, लेकिन आप पूरा सीख सकते हो मेरे इस पर।
शॉर्टकट वीडियो सीखने जाएंगे आप, शॉर्टकट वीडियो देखने जाएंगे तो शॉर्टकट ही सीखने वाले हो आप, आपको समझ में कुछ भी नहीं है। बाकी आपकी इच्छा तो मैं कुछ नहीं कर सकता उसको, आपके जो दिल में आए वैसे कीजिए। पर मेरा वीडियो देखने के बाद में आपके दिल में एक भी डाउट नहीं रहेगा, और जो डाउट रह जाता है गलती से तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बता देना, मैं आपकी पूरी सहायता करूँगा। मैं हर किसी के कमेंट का रिप्लाई ज़रूर देता हूँ दोस्तों, आप व्हाट्सअप कीजिए, मैं ज़रूर रिप्लाई दूँगा। कल रात को 1 बजे काम पे था दोस्तों मैं, कल रात को एक CPU किया, एक iPhone X किया और Y75 किया, डेड फोन था वो भी किया। मतलब दोस्तों मैं काम में इतना इंटरेस्टेड रहता हूँ कि मुझे टाइम का पता चलता नहीं है। परसों के दिन रात को 3 बजे तक मैं अकेला दुकान बंद करके काम करता दोस्तों, आप लोगों को यकीन नहीं आएगा। तो आप कभी भी मुझे रात को मैसेज कीजिए, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा आपको, क्योंकि मेरा फ़ोन ऑनलाइन रखना पड़ता है मुझे, किसी की कमेंट कभी भी आ सकती है। अभी हम चार्जिंग को लगाते हैं और देखते हैं क्या हो रहा है। इसका सॉफ्टवेयर जो है दोस्तों, जब हीट करते हैं ना तब बीच का पॉइंट नीचे बैठ जाता है, तो इसमें घबराने की बात तो नहीं चाहिए। बहुत उधर है हो जाता है। हमारा चार्जिंग ज़्यादा चार्जिंग, हाँ एकदम ओके, प्रॉपर वोल्टेज झालं। फक्त बॅटरी लो आहे आपली,